बेधे दहिया में गरमी का लस्सी। सेठ। हाँ भैया सामान दे दे। रुक जा 2 मिनट आओ थी हैं। ठीक है भैया। अनार जलेबी ले सुन। अच्छा ठीक वो तब जाते हैं। एगो घरे लगवा दीना ये सिरा। अबे जौन कस्टमरों ने कहाँ गए? उनके सब तो चला गए। काहे का? उनके सब जौन मांगत रहे दुकान में रहना एक बार भगा दे। वैसे का मांगत रहे उन्हन? सब्जी फल मिठाई। सब्जी फल मिठाई? वैसे सब्जी फल मिठाई में का मांगत रही? अनार जलेबी लहसुन। साले ने के लहसुन अनार जलेबी पटाखा के नाम आए। भरा ना है ना दिखा ना तुका मना कह दिया। पहला कस्टमर रहा वो भगा दिया। हाँ तो अब कस्टमर होबो न करी। साले ने के अगर हमार दीपावली सही न गए ना तुका छोड़ब ना हम।